ये 6 महीना पुराना एसी है। सब कबूतरों ने देखिए कैसे कीले भर दिए हैं एसी में, इतने पंख निकले हैं एसी में से। नीचे नीचे देखिए कितनी परत है इसके अंदर, 4-4 इंची की परत बिल्कुल। देखिए कैसे सब गंदगी की है कबूतरों ने। ये देखिए कीले। आइए मैं दिखा रहा हूँ आपको। बाल्टी में देखिए सब एसी में से निकलवाया है, इतना गंदा किया था। ये एसी सर्विस कर दी है मैंने। ये 6 महीना पुरानी एसी है, बस क्लीन हो गई है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। इतना कूड़ा